हमारे कंट्री इंडिया में ऐसे बहुत जगह हैं जो काफ़ी सुंदर है बट लोगों को पता नहीं है। क्या आपने इस जगह के बारे में सुना है जिसका नाम पिचावरम है? पिचावरम मैंग्रोव फॉरेस्ट, जो कि वर्ल्ड का सेकंड लार्जेस्ट मैंग्रोव फॉरेस्ट है, तमिलनाडु स्टेट में स्थित है और ये पौंडीचेरी से 70 किलोमीटर डिस्टेंस पे है। आप पौंडीचेरी से एक डायरेक्ट कैब लेकर पिचावरम आ जाइए और पिचावरम आकर यहाँ से आपको बोटिंग के लिए टिकट्स लेना पड़ेगा। Hello. Hello. Now we have reached Pichavaram after visiting Chidambaram temple. जैसे कि हर टूरिस्ट स्पॉट पे होता है, यहाँ पर भी वीकेंड्स पे आपको बहुत ज़्यादा क्राउड देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको दो टाइप के टिकट काउंटर मिल जाएंगे, एक है गवर्नमेंट और एक है प्राइवेट वाले, एंड दोनों के प्राइसेस ऑलमोस्ट सिमिलर हैं। आई वुड रिकमेंड कि आप रो बोट लो, ना कि मोटर बोट, क्योंकि रो बोट से आप अंदर के डिटेल जगह जा सकते हो जहाँ पर मोटर बोट नहीं पहुँच सकता। टिकट लेने के बाद आपको अपने टर्न के लिए वेट करना पड़ेगा, एंड जब टर्न आ जाए आप लाइफ जैकेट पहन के खड़े हो जाइए। Me and my friends for the boating. Now we are inside Pichavaram and it's around 4:10 in the evening and we have around 40 minutes to complete our ride. How many feet? 4 feet. 4 feet. 4 feet. Maximum 4 feet. Oh, maximum 4 feet. Nobody will drown. See what is that? Height and not there. 2 feet height, 2 feet down. And inside it's 1 feet. Oh, 3 feet, 2 feet. Inside means inside. 2 feet, 3 feet. This is 4 feet. Machi octopus. Inside. ଏମିତି ଛୋଟ ଛୋଟ ରାସ୍ତା ଥିବ ଏମିତି ପାଣି ଭିତରେ Round. ରାଉଣ୍ଡ Full area. ରାଉଣ୍ଡ Nothing shooting. How big is this? 3000 acres 3000 acres. Oh, nice. And this is the second largest mangrove forest after Sundarbans. Do you remember the 2004 Indian tsunami? क्या आपको 2004 का सुनामी याद है? अगर आपको याद है तो ये है कि इस मैंग्रोव फॉरेस्ट ने सुनामी का इंटेंसिटी कम करने में काफ़ी हेल्प किया था। यूजुअली रो बोट का ड्यूरेशन 40 मिनट्स का होता है, बट अगर आपको और अंदर जाना है आप रोअर को एक्स्ट्रा पैसे देकर जा सकते हो। रिच इन मराइन बायोडाइवर्सिटी, यहाँ पे बहुत सारी क्रैब, फिशेस और मराइन एनिमल्स आपको देखने को मिलेंगे। once in a lifetime motor boat अगर आप पिचावरम प्लान करते हो तो प्लीज़ इंश्योर कि आप इवनिंग सनसेट यहाँ पर देखो, बिकॉज यहाँ का नज़ारा बहुत ही ज़्यादा सुंदर रहता है। Now we are ending our trip of Pichavaram. आप अपने पौंडीचेरी आइटिनरी में एक दिन पिचावरम ऐड कर दीजिए, एंड टू बी ऑनेस्ट आप रिग्रेट नहीं करोगे। आफ्टरनून में जब बहुत ज़्यादा रश था, हम पिचावरम से 15 किलोमीटर दूर एक बीच पर आ गुजरे जहाँ का नज़ारा बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। Now we are at Petrodoi beach. It's a beach which is near the Pichavaram mangrove forest. It's around 15 kilometers. We had been to Pichavaram mangrove forest, but since there was a long line, around 4 hours of waiting, we decided to come to this beach. This beach is a bit secluded, but it's nice. Like you don't find the normal crowd. So I'll show you the beach around. पिचावरम में यूजुअली 1 to 2 आवर्स का वेटिंग रहता है, बट क्योंकि हम लॉन्ग वीकेंड पे गए थे तो उसका वेटिंग टाइम काफ़ी ज़्यादा था।
इन केस आप पिचावरम नहीं आ पाते हो तो पौंडीचेरी में ही एक मैंग्रोव फॉरेस्ट है जो आपको पिचावरम जैसा वाइब ज़रूर देगा। उसका डिटेल्स भी अपने अपकमिंग पौंडीचेरी आइटनरी वीडियो में ज़रूर दूंगा। मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में आपको चिदम्बरम शिवा टेम्पल लेकर जाऊंगा जो कि वन ऑफ द पंचभूतम स्थलम्स हैं इन साउथ इंडिया। ये टेम्पल पिचावरम से बस 20 किलोमीटर दूर पे है, तो आप पिचावरम और चिदम्बरम एक साथ क्लब कर सकते हो। ऐसी और वीडियोस के लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।